ହାଏ ହ୍ୟାଲୋ ନମସ୍କାର, ମୁଁ ସେମାନେ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ବିଙ୍ଗ ଚ୍ୟାନେଲକୁ। ତ ପୁଣି ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆପଣଙ୍କୁ ୱେଲକମ୍ କରୁଛି। ଆଉ ହଁ, ଆପଣମାନେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଜାଣିସାରିଥିବେ କି ଆମର ଏକ୍ଜାମ 3 ମାସ ଘୁଞ୍ଚିଗଲା ବୋଲି। ତ ବହୁତ ପିଲା କ'ଣ କରୁଥିବେ ନା, ରିଲାକ୍ସ ମାଇଣ୍ଡକୁ ରିଲାକ୍ସ କରିକି ଭାବୁଥିବେ କି ହଁ, ଆମର ତ ଏକ୍ଜାମ ଘୁଞ୍ଚିଗଲା, ଆମେ ଏକ୍ଜାମ ପାଖାପାଖି ହେଲେ ଆମେ ପଢ଼ିବୁ ବୋଲି। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ମୁଁ କହି ରଖୁଛି ଆପଣଙ୍କୁ, ଜମା ବି ସେମିତି ଭାବନ୍ତୁନି। ଯେମିତି ଆପଣମାନେ ଏବେ ପ୍ରିପେୟାର ହେଉଥିଲେ ପଢ଼ୁଥିଲେ, ତ ସେମିତି ହିଁ ଆପଣମାନେ ସବୁବେଳେ ପ୍ରିପେୟାର ହେଉଥାନ୍ତୁ ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣମାନେ ଏକ୍ଜାମ ଫେସ୍ କରୁନାହାନ୍ତି। ତ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଭଲସେ ପ୍ରିପେୟାରେସନ୍ ହେଉନାହାନ୍ତି, ଆପଣଙ୍କ ଆଗକୁ ବହୁତ ପିଲା ପଳେଇବେ। ତ ଭଲସେ ପ୍ରିପେୟାରେସନ୍ ହୁଅନ୍ତୁ, ଆଉ ତା ସହିତ ଆପଣମାନେ ସେଲ୍ଫ ଷ୍ଟଡି କରନ୍ତୁ, ଆଉ ଆମ ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣଙ୍କୁ ଯେମିତି ଆସୁଥିଲା ଆପଣଙ୍କୁ ସେମିତି ଆସିବ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଆଜି ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ କେଉଁ ଟପିକ୍ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା, ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଏଣ୍ଡୋକ୍ରାଇନ୍ ସିଷ୍ଟମ୍। ତ ଆଜି ଆମେ ଏଣ୍ଡୋକ୍ରାଇନ୍ ସିଷ୍ଟମ୍ର ମୋଷ୍ଟ ପସିବୁଲ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆନ୍ସର୍କୁ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ତ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଷ୍ଟ ଯାଏ ଦେଖନ୍ତୁ ବିନା ସ୍କିପ୍ କରି। ଆଉ ହଁ, ଯଦି ଭିଡ଼ିଓଟି ଆପଣଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗେ, ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଲାଇକ୍ କରନ୍ତୁ, କମେଣ୍ଟ କରନ୍ତୁ, ଆପଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କ ସହିତ ଆପଣଙ୍କ ସବୁ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ଭିଡ଼ିଓକୁ ସେୟାର କରନ୍ତୁ, ଯେମିତିକି ସବୁ ପିଲା ଏଇ ଭିଡ଼ିଓର ଲାଭ ପାଇପାରିବେ। ଆଉ ଯଦି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିନାହାନ୍ତି ଏବେ ଯାଇକି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ, ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ଅଲ୍ରେ ରଖନ୍ତୁ, ଏଇଭଳି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନେ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଦେଖିବା ପାଇଁ। ଆଉ ହଁ, ଆମେ ଏଇଭଳି ଭାବେ ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ କ୍ଲାସ୍ ଡିସ୍କସନ୍ କରିସାରିଲୁଣି, ଯେମିତିକି ଆମର MCQ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଆଉ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ନର୍ସିଂ ରିଲେଟେଡ୍। ତ ଯଦି ଆପଣମାନେ ସେସବୁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଦେନ୍ ଆମ ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ସବୁ ଭିଡ଼ିଓର ଲିଙ୍କ୍ ଅଛି, ଆପଣମାନେ ଯାଇକି ଦେଖିପାରିବେ, ନହେଲେ ମଧ୍ୟ ଚ୍ୟାନେଲ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଯାଇକି ଦେଖିପାରିବେ। ହଁ, ସବୁ ଭିଡ଼ିଓ ଭଳି ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏ ଭିଡ଼ିଓରେ ମଧ୍ୟ 2ଟି କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରୁଛୁ, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କର 5 ନମ୍ବର ଆଉ 9 ନମ୍ବରରେ। 5 ନମ୍ବରରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍, ଆଉ 9 ନମ୍ବରରେ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଗୋଟେ MCQ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ଗୋଟେ ପଚରା ହେଇଛି। ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ତାର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଜଣା ଅଛି, ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ତଳେ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ରେ କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଆଉ ହଁ, ବହୁତ ପିଲାମାନେ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ରେ ପାର୍ଟିସିପେଟ୍ କରୁଛନ୍ତି, ତ ଆପଣମାନେ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ରେ ପାର୍ଟିସିପେଟ୍ କଲେ ହିଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ନଲେଜ୍ ବଢ଼ିବ। ତ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଜଣା ଅଛି, ତଳେ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନ୍ରେ କମେଣ୍ଟ କରିଦିଅନ୍ତୁ। ଆଉ ହଁ, ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଜଣା ନାହିଁ, ତ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓକୁ ୱେଟ୍ କରନ୍ତୁ, ମୁଁ ତାର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ କହିଦେବି, ଆଉ ଆପଣଙ୍କୁ ତାର ଫୁଲି ଏକ୍ସପ୍ଲାନେସନ୍ କରାଇଦେବି। ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମ ଫୋନ୍ ପେ ଆଉ ପେଟିଏମ୍ ନମ୍ବର। ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଭିଡ଼ିଓଟି ଟିକେ ଭଲ ଲାଗିଛି, ଟିକେ ବି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଲାଗିଛି, ଆଉ ଆମ ହାର୍ଡ ୱାର୍କକୁ ଆପଣମାନେ ସପୋର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଦେନ୍ ଆପଣମାନେ କିଛି ବି ପେମେଣ୍ଟ କରିପାରିବେ। ଆଉ ହଁ, ଯେଉଁମାନେ ବି ପ୍ରିଭିୟସ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖି ପେମେଣ୍ଟ କରିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଏମିତି ଆମକୁ ସପୋର୍ଟ କରିଥାନ୍ତୁ, ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇଭଳି ଭାବେ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରିବୁ। ଆଉ ଗୋଟେ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କଥା, ଯଦି ଆପଣମାନେ ଏଠି ପେମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍ତି, ଆପଣଙ୍କର ଯେତିକି ବି ଆମାଉଣ୍ଟ ହେଉ 100, 200, 300 ଯାହା ବି ହେଉ, ଆପଣମାନେ ତାର ସ୍କ୍ରିନ୍ସଟ୍ ନେଇକରି ଆମକୁ ଏଇ ନମ୍ବରରେ ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍ ଅଛି, ତ ସେଠି ଆପଣମାନେ ସେଣ୍ଡ କରନ୍ତୁ। ଦେନ୍ ଆପଣ ସେଣ୍ଡ କଲା ପରେ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଗୋଟେ ୟୁନିକ୍ୟୁ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ଆଡ଼୍ କରିଦେବୁ। ସେଠି ବହୁତ ପିଲା ଆଡ଼୍ ହେଇସାରିଲେଣି ଅଲରେଡ଼ି, ଆଉ ଆମେ ସେଠି ଆପଣଙ୍କୁ ଯେମିତିକି ଏକ୍ଜାମ୍ ରିଲେଟେଡ୍ କିଛି ଟିପ୍ସ ଆଉ ଓଟି ପଲିସିର କିଛି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ଆନ୍ସର PDF ଆପଣଙ୍କୁ କିଛି ସ୍ପେସିଫାଇ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରୁଛୁ। ତ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଜଏନ୍ ହେବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଦେନ୍ ଆପଣମାନେ ଏଠି କିଛି ପେମେଣ୍ଟ କରନ୍ତୁ, ଦେନ୍ ଆପଣ ଆମକୁ ସ୍କ୍ରିନ୍ସଟ୍ ସେୟାର କଲେ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଶୀଘ୍ର ଆଡ଼୍ କରିଦେବୁ। ଆଉ ଗୋଟେ ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କଥା କ'ଣ ନା, ଆମକୁ କିଛି ଭଉଣୀ କଲ୍ ବି କରିଥିଲେ, କିଛି ଭଉଣୀ ମେସେଜ୍ ବି କରିଥିଲେ କି ସାର୍ ଆମକୁ ଏମିତି କଲ୍ ଆସିଛି କି ଆମେ ବିଙ୍ଗ ନର୍ସରୁ କହୁଛୁ, ଆମର 9 ତାଲାରୁ ହାତ ଅଛି, ଦେନ୍ ଆମକୁ ଏତିକି ଟଙ୍କା ଦିଅ, ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ପାସ୍ କରାଇଦେବୁ, ଚାକିରି କରାଇଦେବୁ, କୋଶ୍ଚିନ୍ ଦେଇଦେବୁ। ତ ମୁଁ କହି ରଖୁଛି, ଆମ ତରଫରୁ ସେ ମେସେଜ କି କଲ୍ ଜମା ବି ଯାଇନି, ଆମେ ସେମିତି କିଛି ବି ମେସେଜ କିଛି ବି କଲ୍ କାହାକୁ ବି ଦେଉନୁ, କି ଆପଣଙ୍କ ନମ୍ବର ବି କାହାକୁ ଦିଆହେଉ। ଆପଣଙ୍କର ନମ୍ବର ସେମାନେ କେଉଁଠୁ ପାଇକିରି ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ ନାଁ ମିଛରେ କହିକିରି ଆପଣଙ୍କଠୁ ପଇସା ନେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ତ ମୁଁ କହି ରଖୁଛି ସେମିତି ମେସେଜ କି କଲ୍ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ ତରଫରୁ କିଛି ବି ଯାଉନି। ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଯଦି ସେମିତି ଯାଉଛି, ଦେନ୍ ଆପଣ ଆଭଏଡ଼ କରନ୍ତୁ, ନହେଲେ ଡାଇରେକ୍ଟ ବ୍ଲକ୍ କରନ୍ତୁ। ତ ଆଉ କିଛି ବି ଭୟଭୀତ ହେବାର ନାହିଁ, ତ ତାଙ୍କୁ ଡାଇରେକ୍ଟ ବ୍ଲକ୍ କରନ୍ତୁ। ତ ଆଉ ଗୋଟେ କଥା, ଯଦି ଆପଣ ଆମ ହ୍ୱାଟ୍ସଅପ୍ ଆଉ ଟେଲିଗ୍ରାମ ଗ୍ରୁପ୍ରେ ଜଏନ୍ ହେଇନାହାନ୍ତି, ତଳେ ଡିସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ଲିଙ୍କ୍ ଅଛି, ଯାଇକି ସେଠି ଜଏନ୍ ହେଇଯାଆନ୍ତୁ। ସେଠି ଆମେ କିଛି ବି ଅପଡେଟ୍, କିଛି ବି ଓଟି ପଲିସି ନର୍ସିଂ ଅଫିସର ରିଗାର୍ଡିଂ ଅପଡେଟ୍ ଦେଉଛୁ, ଦେନ୍ ଆପଣ ଫାଷ୍ଟ ଆଗ ପାଇପାରିବେ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଆସନ୍ତୁ ଆଜିର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ଗତ ଯେଉଁ ଭିଡ଼ିଓରେ 2ଟି ଇମେଜ୍ ବେସ୍ କୋଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରିଥିଲି, ତା ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଆପଣ କହି ରଖୁଛି। ତ ଦେଖନ୍ତୁ କ'ଣ କହିଥିଲା, ଫାଷ୍ଟ କୋଶ୍ଚିନ୍, ଆଇଡେଣ୍ଟିଫାଏ ଦ ଏୟାର ୱେ ଗିଭିନ୍ ଇନ୍ ଦ ଫଲୋଇଙ୍ଗ ଇମେଜ୍। ଠିକ୍ ଅଛି, ତ ଏଇ ଯେଉଁ ଇମେଜ୍ଟି ଏୟାର ୱେ ଦେଇଥିଲା, ଏଇଟା କେଉଁ ଏୟାର ୱେ ଆପଣଙ୍କୁ କହିବାର ଥିଲା। ତ ଦେଖନ୍ତୁ ବହୁତ ପିଲା ରଙ୍ଗ ଆନ୍ସର୍ ଦେଇଛନ୍ତି, କ'ଣ ନା କନଫ୍ୟୁଜ୍ ହେଇକି ରଙ୍ଗ ଆନ୍ସର୍ ଦେଇଛନ୍ତି। ଆଉ ହଁ, ବହୁତ ପିଲା ମଧ୍ୟ ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ ଦେଇଛନ୍ତି। ଆଉ ଆମର ଏଠି ଅପସନ୍ ଦେଖନ୍ତୁ, ଅପସନ୍ କ'ଣ ଦେଇଥିଲା ନା, ନାଜୋଫାରିଞ୍ଜିଆଲ ଏୟାର ୱେ, ନା ଏଇଟା ଲାରିଞ୍ଜିଆଲ ମାସ୍କ ଏୟାର ୱେ, ନା ଏଇଟା ଟ୍ରାକିଆଲ ଏୟାର ୱେ, ନା ଏଇଟା ଓରୋଫାରିଞ୍ଜିଆଲ ଏୟାର ୱେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ବହୁତ ପିଲା କନଫ୍ୟୁଜ୍ ହେଇଛନ୍ତି, କ'ଣ ନା ନାଜୋଫାରିଞ୍ଜିଆଲ ଏୟାର ୱେ ବହୁତ ପିଲା ଦେଇଛନ୍ତି। ତ ମୁଁ କହି ଦେଉଛି ଆପଣଙ୍କୁ, ଏଇଟା ହେଉଛି ରଙ୍ଗ, ଆଉ ଆମର ରାଇଟ୍ ଆନ୍ସର୍ କ'ଣ, ଦେଟ୍ ଇଜ୍ ଓରୋଫାରିଞ୍ଜିଆଲ ଏୟାର ୱେ। ତ ଏଇଟା ଆମର କ'ଣ ହୁଏ ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ ସବୁ ଦେଖାଇଦେବି ଡିଟେଲ୍ସ। ତ ଆପଣମାନେ ମନେ ରଖନ୍ତୁ, ଏଇଟା ହେଉଛି କ'ଣ, ଦେଟ୍ ଇଜ୍ ଆମର ଓରୋଫାରିଞ୍ଜିଆଲ ଏୟାର ୱେ, ଦେଖ ଯାହାକୁ ଆମେ ସର୍ଟ ଟର୍ମରେ କ'ଣ ବୋଲି କହୁ, ଦେଟ୍ ଇଜ୍ OPA ବୋଲି କହୁ, ନହେଲେ ଆମେ ତାକୁ ଗ୍ୟୁଡେଲ ଏୟାର ୱେ ମଧ୍ୟ କହିଥାଉ। ଠିକ୍ ଅଛି, ଆପଣମାନେ ଆକୁ ବି ମନେ ରଖନ୍ତୁ, ଆକୁ ଏ ଅପସନ୍ରେ ବି ମଧ୍ୟ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇଭଳି ଆସିପାରେ, OPA ଆସିପାରେ, ନହେଲେ ଗ୍ୟୁଡେଲ ଏୟାର ୱେ ମଧ୍ୟ ଆସିପାରେ। ତ ଠିକ୍ ଅଛି, ତାର ଏକ୍ସପ୍ଲାନେସନ୍ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଇ ଦେଉଛି, ଟିକେ ଦେଖନ୍ତୁ। ତ ଦେଖନ୍ତୁ କ'ଣ କହିଲା ନା, ଓରୋଫାରିଞ୍ଜିଆଲ ଏୟାର ୱେ ଅଲସୋ ନୋନ୍ ଆଜ୍ ଆନ୍ ଓରାଲ ଏୟାର ୱେ, OPA ଅର୍ ଗ୍ୟୁଡେଲ ପାଟର୍ନ ଏୟାର ୱେ, ଯେଉଁଟାକି ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଁ କହିଲି, ଇଜ୍ ଏ ମେଡିକାଲ ଡିଭାଇସ୍ କଲ୍ଡ ଆନ୍ ଏୟାର ୱେ ଆଡଜଷ୍ଟ ୟୁଜ୍ଡ ଇନ୍ ଏୟାର ୱେ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ଟୁ ମେଣ୍ଟେନ୍ ଅର୍ ଓପନ୍ ଏ ପେସେଣ୍ଟସ୍ ଏୟାର ୱେ, ଇଟ୍ ଡଜ୍ ଦିସ୍ ବାଇ ପ୍ରିଭେଣ୍ଟିଂ ଦ ଟଙ୍ଗ୍ ଫ୍ରମ୍ କଭରିଂ ଦ ଏପିଗ୍ଲୋଟିସ୍ ହୁଇଚ୍ କୁଡ୍ ପ୍ରିଭେଣ୍ଟ ଦ ପର୍ସନ୍ ଫ୍ରମ୍ ବ୍ରିଦିଂ, ହ୍ୱେନ୍ ଏ ପର୍ସନ୍ ବିକମ୍ସ ଅନକନସିୟସ୍ ଦ ମସଲ୍ ଇନ୍ ଦେୟାର ଜ ରିଲାକ୍ସ
and allow the tongue to obstruct the airway. तो देखो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन कौन कहला ना आम जो ओपीए रहा ओराल एयरवे आम कौन हुए आम एयरवे मैनेजमेंट पर यूज होता है जोटा कि आम कौन मानते कौ केस यूज करूँ दैट इज गोटे अनकनसीयस पेसेंट मान कौन हुए मेनली जो रहा आम टंग टंगटा कौन कै कभरी कर दिए एपिग्लोटिस को कभरी कर दिए जो कि कौन हुए ना आम गोटे पर्सन ब्रिदिंग नहीं पारे नहीं बा तार ब्रिदिंग आम प्रिभेन्ट हुए ठीक अच्छे तो से केस कौन हुए जदि आम ओपीए आम ग्यूडल एयरवे दे दूचे से केस कौन हम ना टंगटा फल कर बैक को जीवन जो कि एपिग्लोटिस कभर हम तो आम एयरवे पैसेजा भी आम भलसे कथा जमी होता सेमती नर्माली हम तो से आम यहाँ ओपीए को यूज करूँ मेनली मोस्ट अफली आम अनकनसीयस पेसेंट मान यूज ठीक अच्छे तो भाजपा आप निश्चित बुझीपारे तो आपको मुझे देखे दूँ तार के सैज भी थाए कलर अनुजाई तो आपठी देखने स्क्रीनशॉट भी करें जब ना आप नोट भी करेंगे तो देखी दिखाँ सैज पाँच तार कलर अनुसार तार सब सैज थाए तो आपको मुझे देखे एयरवेटा से सैज टू थी जोटा कि आम ग्रीन कलर था ठीक अच्छे तो भाजपा आप निश्चित बुझीपे तो आपको आप्रीनशट कर रखिपारे देन देखी दूसरे आपको टोटाल गोटे पेसेंट रहा केमी लगे ठीक अच्छे आप क्वेश्चन आस गोटे पेसेंट ओपीएटा केमी लगे ठीक अच्छे जो मैंने भी आम आईसीयू में कम करेंगे निश्चिंत भी जाथे देखो आपंकर एयरवे ओराल एयरवेटा देखो ये रटी भितर आप टंगटा रही तले टंगटा तले रे मैंने प्रेस रहा तो टंगटा मानने पछक जीवनी जो आम एपिग्लोटिसटा कभर हेनी ठीक अच्छे तो यहीटा ही आमर जोटा रहा ओपीए यूजेस आम ओपीए को केमी आम ब्रिदिंग एयरवे मैनेजमेंट को यूज करूँ तो ठीक अच्छे आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जी तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते आप कौन थी पूर्व भिडियो तो देखो क्वेश्चन टी कौन थी ना नेम ऑफ द कंडीशन शोन ऑन द फॉलोइंग इमेज ठीक अच्छे तो ये जो इमेज टी देखिकी आपको कहार था कि कौ कंडीशन ये बोली तो ऑप्शन थी कौन ना हाइड ब्रेन डिस्प्लेसमेंट ना लुडिक्स एंजाइना ना सब मैंडिमुलर लिम्फ नोड एनलार्जमेंट ना गॉइटर बहुत पिला ये कन्फ्यूज होती मुझे बहुत पिला कन्फ्यूज होती रॉन्ग आंसर देखते देखो बहुत पिला कौन दे आंसर दैट इज सब मैंडिबुलर लिम्फ नोड एनलार्जमेंट तो आपको ये आम रॉन्ग आंसर तो ये इमेज टी कौन ना राइट आंसर होती दैट इज गॉइटर ऑप्शन डी इज द राइट आंसर तो आपको मुझे रखुच्ची आपंकर जो सब मैंडिबुलर लिम्फ नोड रहा सहीटा भी आपको कन्फ्यूज करेब गॉइटर सांगे ठीक अच्छे कितना आपको ये देखार अच्छी तो आपत देखिए आपको रखुच्ची आउ गॉइटर कौन ता विषय में कहीदेखी तो देखो तो देखो ये कौन कहला आम जो सब मैंडिबुलर ग्लैंड सब मैंडिबुलर लिम्फ नोड रहा सेमर कौटी अच्छी देखो आम जॉ बोन रले अच्छी जोटा कि कौन एट इज आम बेकर टी सैड्रे अच्छी ठीक अच्छे कितु आमको ये जो पचार क्वेश्चन यहाँ मझीरे मझीटा आम सोले नहीं तो आम रईट आंसर है गॉइटर तो देखो आपको मुझे रखुच्छे सब मैंडिबुलर आम ग्लैंडा कौटी थाए देखो सब मैंडिबुलर ग्लैंडा आम जो जॉ बोन रलू को थाए जोटा कि आम बेकर गोटे सैड को थाए ठीक अच्छे ये देखो सब मैंडिबुलर ग्लैंड जोटी लिम्फ नोड थाए कि आपको ये पचार कौन ना आम गॉइटर पचार तो देखो ये गॉइटर कौन आपको आगे मुझे फास्ट कह रखुच्छी ए गॉइटर और गॉइटर इज ए स्वेलिंग इन द नेक रिजल्टिंग फ्रॉम एन एनलार्ज थायरॉइड ग्लैंड ए गॉइटर कैन बी एसोसिएटेड विथ ए थायरॉइड दैट इज नॉट फंक्शनिंग प्रॉपर्ली तो कौन कहला ना गॉइटर कौन ना आम जो थायरॉइड ग्लैंड जो आम एनलार्जमेंट हो स्वेलिंग आम कौन बोली कहू दैट इज आम गॉइटर बोली कही था आम यो गॉइटरटा आम क्या सहित मेनली एसोसिएटेड होता है दैट इज थायरॉइड नॉट फंक्शनिंग प्रॉपर्ली जो आम थायरॉइड आम जो फंक्शनिंग करूनी आम मेनली कौन हुए आम गॉइटर देखा जाए ठीक अच्छे तो भाव जब मैंने निश्चित बुझीपारे तो आपको मुझे रखुच्छी नॉर्मल आमर केमी थाए थायरॉइड टी आमर जो गॉइटर हुए आम थायरॉइडटा केमी एनलार्जमेंट हुए देखो ये आम रहा जो थायरॉइड कार्टिलेज देन देखो ये रहा थायरॉइड जोटा कि गोटे बटरफ्लाई शेप्र रही देन देखो ये रहा कौन दैट इज आम तलटा रहा ट्राकिया जोटा कि आम नॉर्मल थायरॉइड जोटा कि तार नॉर्मल शेप अच्छी देन आम कि भी एनलार्जमेंट ये होनी देन देखो जो आम गॉइटर होते आम गॉइटर होते देखो ये कौन देखिए देखो ये आम थायरॉइड ग्लैंडटा केनलार्जमेंट हो तो थायरॉइड ग्लैंड जो आम एनलार्जमेंट होमर से नेक्रे अच्छी तो सहीटा जो एनलार्जमेंट होमर नेक्टा अटोमेटिक आम एनलार्जमेंट हम तो देखो ये केस्रे कौन होता जो इमेज टी देता तो आपको मुझे देखेदेवी से केस्रे पूरा नेक्टी ही एनलार्जमेंट होता तो आपको जमा भी कन्फ्यूज होना नहीं राइट आंसर इज दैट इज गॉइटर
ঠিক আছে। তো ভাবছি আপনারা নিশ্চিন্ত বুঝিপারে। তো দেখুন ইমেজটি এটি আমার কোণ হয়েছিল না, টোটাল নেকটা যেটা রহিলা সেইটা আমার সোয়েলিং হয়েছিল। তো সেইপাই আমার রাইট আনসর কোণ হল, দ্যাট ইজ অপশন ডি ইজ দ রাইট আনসর, দ্যাট ইজ গয়টর। ভাবছি আপনার আর সব ম্যান্ডিবুলার লিম্ফ নোড এনলার্জমেন্ট আর গয়টর উপরে যা বি সব ডাউট লা সব ক্লিয়ার হয়ে যাব। তো আজির ইন্টারেস্টিং ভিডিওকে আমি স্টার্ট করিবা। তো আজির ইন্টারেস্টিং ক্লাসর ফার্স্ট কোশ্চিন যেটা কি আমার এন্ডোক্রাইন রহব। তো দেখুন ফার্স্ট কোশ্চিন ইন্টারেস্টিং কোশ্চিন আপনার কোণ অ্যাঁ টাইপ ওয়ান ডায়াবেটিস মেলাইটস ইজ অলসো নোন আজ। তো আমি টাইপ ওয়ান ডায়াবেটিস কু অলসো নোন আজ বা আমি তাকে অলগা কোণ বলে কইতাও, ঠিক আছে। অপশন দেখুন আডল্ট অনসেট ডায়াবেটিস মেলাইটস বলে কহু, না গেস্টেশনাল ডায়াবেটিস বলে কইতাও, না জুভেনাইল ডায়াবেটিস বলে কইতাও, না ডায়াবেটিস ডিএম উইথ ইনফেকশন বা আমার ডায়াবেটিস মেলাইটস উইথ ইনফেকশন বলে কইতাও, ঠিক আছে। দেখবা কেতে পিলাঙ্কু রাইট আনসার জানা আছে আর যে পিলাঙ্কু রাইট আনসার জানা আছে সাংগে সাংগে কমেন্ট সেকশনে কমেন্ট করে দিও, আমি আপনার নিশ্চিত কমেন্টর রিপ্লাই দেবু। তো টাইপ ওয়ান ডায়াবেটিস কু আমি কোণ বলে কইতাও, দ্যাট ইজ অপশন সি ইজ দ রাইট আনসার, দ্যাট ইজ আমি জুভেনাইল ডায়াবেটিস বলে মধ্যে কইতাও টাইপ ওয়ান ডায়াবেটিস মেলাইটস কু, ঠিক আছে। তো ভাবছি আপনার নিশ্চিত মনে রহব। দেন দেখুন আডল্ট অনসেট ডায়াবেটিস কু আমি কোণ বলে কইতাও, দ্যাট ইজ টাইপ টু ডায়াবেটিস মেলাইটস আমি কইতাও। আর আপনার জানিবে গেস্টেশনাল ডায়াবেটিস কোণ, দ্যাট ইজ আমার প্রেগনেন্সি টাইমে যে আমার ডায়াবেটিস ইনক্রিজ হয় তাকে আমি গেস্টেশনাল ডায়াবেটিস বলে মধ্যে কইতাও। তো দেখি নেবা আমার টাইপ ওয়ান ডায়াবেটিসর এক্সপ্লানেসন। তো দেখি নিবন্ধু কোণ দেলা, না টাইপ ওয়ান ডায়াবেটিস ওয়ান্স নোন আজ জুভেনাইল ডায়াবেটিস অর ইনসুলিন ডিপেন্ডেন্ট ডায়াবেটিস ইজ এ ক্রনিক কন্ডিশন। ইন দিস কন্ডিশন দ্য প্যানক্রিয়াস মেক্স লিটিল অর নো ইনসুলিন, ইনসুলিন ইজ এ হরমোন, দ বডি ইউজেস টু আলাউ সুগার অর গ্লুকোজ টু এন্টার সেলস টু প্রোডিউস এনর্জি। তো দেখুন এটি কোণ কহিলা, না আমি টাইপ ওয়ান ডায়াবেটিস কু কোণ বলে কইতাও, দ্যাট ইজ জুভেনাইল ডায়াবেটিস, দ্যাট ইজ এ ক্রোনিক কন্ডিশন। আর এই যে কন্ডিশনে কোণ হুয়ে না পানক্রিয়াস বহুত কম আমাউন্টর ইনসুলিন প্রডকশন করে বা আমার সিক্রেট করে। তো দেখুন ইনসুলিন কাম কোণ, না ইনসুলিন ইজ এ হরমোন, দ বডি ইউজেস টু আলাউ সুগার টু এন্টার সেলস টু প্রোডিউস এনর্জি। কোণ কহিলা, না ইনসুলিন কোণ করে না আমার যে সুগার রহিলা বা আমার গ্লুকোজ রহিলা তাকে বডি ভিতরকু বা আমার সেল ভিতরকু দিয়ে যেটাকে আমার এনর্জি প্রডকশন করে, ঠিক আছে। তো যেতবে আমার পানক্রিয়াস লেস আমাউন্টর ইনসুলিন প্রডকশন করুচি, তো সে কেসরে কোণ হুয়ে আমার টাইপ ওয়ান ডায়াবেটিস মেলাইটস দেখা যায়। তো নেক্সট কোশ্চিন দেখুন দুই নম্বর কোণ দিয়েছি, না পিনিয়াল গ্ল্যান্ড ইজ লোকেটেড আট। তো পিনিয়াল গ্ল্যান্ড আমার কোটি লোকেটেড এটা এটি আপনার কহবার অছি। তো দেখুন থালামাসরে, না এপিথালামসরে, না হাইপোথালামসরে, না টেলেনসেফালনরে, ঠিক আছে। তো কোটি আমার পিনিয়াল গ্ল্যান্ড লোকেটেড হয়েথাই আপনার এটি রাইট আনসর কমেন্ট সেকশনে কমেন্ট করে দিচ্ছি যদি আপনার জনা আছে, ঠিক আছে। তো আর রাইট আনসর কোণ হব, না আমার পিনিয়াল গ্ল্যান্ড কোটি লোকেটেড হয়েথাই, দ্যাট ইজ অপশন বি এপিথালামসরে পিনিয়াল গ্ল্যান্ড লোকেটেড হয়েথাই। তো তার এক্সপ্লানেসন মু আপনার দেখাই দেবি, ইমেজ টিভি মধ্যে দেখাই দেবি, তো জমা বি কনফিউজ হন নাই। তো দেখি নেবা আমার তার এক্সপ্লানেসন। তো দেখুন এক্সপ্লানেসন কোণ দেলা, না তো পিনিয়াল গ্ল্যান্ড কোনারিয়াম অর এপিফাইসিস সেরেব্রি ইজ এ স্মল এন্ডোক্রাইন গ্ল্যান্ড ইন দ্য ব্রেন অফ মোস্ট ভার্টিব্রেটস। দ পিনিয়াল গ্ল্যান্ড প্রোডিউসেস মেলাটোনিন, এ সেরোটোনিন ডিরাইভড হরমোন হুইচ মডুলেটস স্লিপ প্যাটার্নস ইন বোথ সার্কাডিয়ান অ্যান্ড সিজনাল সাইকেলস। দ শেপ অফ দি গ্ল্যান্ড রিজেম্বলস এ পাইন কোন হুইচ গিভ ইটস নেম দ পিনিয়াল গ্ল্যান্ড। দ পিনিয়াল গ্ল্যান্ড ইজ লোকেটেড ইন দ এপিথালামস নিয়র দি সেন্টর অফ দি ব্রেন। তো দেখুন ইন্টারেস্টিং কোশ্চিন, দ পিনিয়াল গ্ল্যান্ড আমার কহিলে কোণ, না পিনিয়াল গ্ল্যান্ড অর কোনারিয়াম অর এপিফাইসিস সেরেব্রি কোণ, না গোটে স্মল এন্ডোক্রাইন গ্ল্যান্ড যেকি কোণ করে না প্রোডুসেস মেলাটোনিন। তো এটা কোণ করে পিনিয়াল গ্ল্যান্ড আমার মেলাটোনিন প্রোডুস করে, যেটা কি কোণ করে আমার না স্লিপ প্যাটার্ন কু আমার আমার রেগুলেট করে। তো স্লিপ প্যাটার্ন কু রেগুলেট করে কি, দ্যাট ইজ মেলাটোনিন, দ্যাট ইজ পিনিয়াল গ্ল্যান্ড রু আমার সিক্রেসন হয়েথাই। তো কোণ কহিলা, না আমার এটা কাহা বলে দেখাপাই, না তো শেপ অফ দি গ্ল্যান্ড রিজেবলস এ পাইন কোন। তো আমার এই যে রহিলা পিনিয়াল গ্ল্যান্ড, তো সেটা আমার কাহা বলে দেখাপাই, দ্যাট ইজ পাইন কোন ভলি দেখাপাই, ঠিক আছে। তো কোণ কহিলা তাপরে, না এটা আমার কোডি লোকেটেড হয়েথাই, যেটা আমার রাইট আনসর, দ্যাট ইজ ইট ইজ লোকেটেড ইন দ এপিথালামস নিয়র দি সেন্টার অফ দি ব্রেন। তো আমার এটা এপিথালামসরে লোকেটেড হয়েথাই, যেটা কি আমার সেন্টার অফ দি ব্রেন বা আমার ব্রেন্র পুরা মঝি বা মিডিল পার্টর মেনলি লোকেটেড হয়েথাই। আচ্ছা দেখুন এটা হচ্ছে আমার পিনিয়াল গ্ল্যান্ড, যেটা কি দেখুন কোডি অছি, দ্যাট ইজ আমার এটা হচ্ছে এপিথালামস, ঠিক আছে। তো আমার মিডিল অফ দি ব্রেন্রে আমার কোণ অছি, দ্যাট ইজ পিনিয়াল গ্ল্যান্ড, ঠিক আছে। তো জমা বি কনফ্যুজ হবেন, যদি আপনার মনে রহুনি আপনার মানে নিজে এপরে খাতা কলমে লিখিকি রাখন্তু। তো ঠিক আছে আমি নেক্সট কোশ্চিন কু যা। তো নেক্সট কোশ্চিন দেখুন, নেক্সট কোশ্চিন কোণ দিয়েছি, হুইচ অফ দি ফলোইং হরমোন ইজ সিক্রেটেড বাই আলফা সেলস অফ পানক্রিয়াস, ঠিক আছে। তো গোটে ইন্টারেস্টিং কোশ্চিন, কোণ কহিলা, না আমার পানক্রিয়াস যে আলফা সেল অছি, তো সেই আলফা সেল রু আমার কেউ হরমোন সিক্রেটেড হয়েথায়। তো অপশন দেখুন, গ্লুকাগন, না ইনসুলিন, না সোমাটোস্ট্যাটিন,
ना सोमाटोट्रोफिन ठीक अच्छे। तो कौन कहला ना मोर अल्फा सेल ऑफ पैनक्रियाज रु को हार्मोन सिक्रेशन होता है। तो देखो ये सब गोटे कन्फ्यूजिंग क्वेश्चन आपको निश्चिंत कन्फ्यूजिंग करेंगे जो आम पानक्रियाज सेल रहा अल्फा सेल बीटा सेल ये सब आपको निश्चिंत कन्फ्यूज करेंगे जमा भी कन्फ्यूज हूँ ना जब आपको राइट आंसर जाना अच्छी चार ऑप्शन भितर सांगे सांगे तेज़े कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिखाँ। तो देखो आम अल्फा सेल ऑफ पानक्रियाज को हार्मोन सिक्रेशन होता है दैट इज ऑप्शन ए इज द राइट आंसर दैट इज ग्लुकागन। मन रखु अल्फा सेल रु आम कौ हार्मोन सिक्रेशन होता है दैट इज ग्लुकागन। तो देखी नि ग्लुकागन कौन आम इंसुलिन कौद्रु प्रोडक्शन हुए सोमाटोस्टैटिन कौद्रु प्रोडक्शन हुए आपको निश्चिंत कहीदेवी। तो आगे देखो ग्लुकागन कौन ठीक अच्छे कौन कहला ना द पानक्रियाज हाज बोथ एक्जोक्राइन एंड एंडोक्राइन फंक्शन द पानक्रियाटिक आइसोलेट सेल्स टाइप इनक्लूड अल्फा सेल्स व्हिच प्रोड्यूस ग्लुकागन। आपठी आंसर पाई देखो अल्फा सेल आम कौन प्रोडक्शन कला दैट इज ग्लुकागन। देन देखो बीटा सेल कौन प्रोडक्शन कला ना बीटा सेल्स व्हिच प्रोड्यूस इंसुलिन। बीटा सेल कौन प्रोड्यूस कला दैट इज आम इंसुलिन प्रोडक्शन कला। देन देखो डेल्टा सेल कौन प्रोड्यूस कला ना व्हिच प्रोड्यूस सोमाटोस्टैटिन। देन पीपी सेल जोटा कि आम रहा कौन ना द पानक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड सेल। पीपी सेल रे मन रखु पानक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड सेल। तो पानक्रियाटिक पीपी सेल आम कौन प्रोडक्शन कला दैट इज पानक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड ठीक है जी। तो भाजपा आप निश्चिंत बुझीपारे आपको एवं बर्तमान स्क्रीनशॉट उठेक रखु निश्चिंत आप हेल्पफुल हम देखनी आम अल्फा सेल कौन प्रोडक्शन कला दैट इज ग्लुकागन। बीटा सेल इंसुलिन। डेल्टा सेल सोमाटोस्टैटिन। पीपी सेल जोटा कौन प्रोड्यूस कला दैट इज पानक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड ठीक अच्छे। तो भाजपा आप निश्चिंत मन रही है तो निश्चिंत मन रखु। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को आम जा तो नेक्स्ट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन देखो कौन दे ना गिगांटिज्म इज सीन इन। तो कौन ना आम गिगांटिज्म कौ केस देखा जाए आपको राइट आंसर कहार अच्छे ठीक अच्छे। ऑप्शन देखो हाइपरपिट्यूटरीज्म गिगांटिज्म देखा जाए ना हाइपोपिट्यूटरीज्म गिगांटिज्म देखा जाए ना हाइपरथायरॉइडिज्म गिगांटिज्म देखा जाए ना हाइपोथायरॉइडिज्म गिगांटिज्म देखा जाए ठीक अच्छे। तो गिगांटिज्म कहले कौन जी आपने जानते हैं आटा केमी हुए जी आपने जानते हैं यहाँ आपने निश्चिंत कहपारे। तो देखा जाऊ के पिला राइट आंसर दौरान जल्दी जल्दी कमेंट कर दिखाँ जब आपको राइट आंसर जना अच्छे। तो आम गिगांटिज्म कौ केस देखा जाए देखी नि राइट आंसर कौन हम दैट इज ऑप्शन ए इज द राइट आंसर हाइपरपिट्यूटरीज्म गिगांटिज्म देखा जाए। गिगांटिज्म कहले कौन दैट इज आम एक्सेस ग्रोथ हुए ठीक अच्छे जोटा कि टल टल हो जाती डेगा हो जाती आम कौन कहू एक्सेस जो डेगा हो जाए तो गिगांटिज्म सेटा मेनली कौन हुए जानते जो पिट्यूटरी हार्मोन एक्सेस प्रोडक्शन होते गिगांटिज्म देखा जाए। तो आपको देखे दूसरी देखो एक्सप्लेनेशन में गिगांटिज्म कौन देखी एनलार्जमेंट ऑफ फिट ड्यू टू पिट्यूटरी हाइपर फंक्शन दैट इज गिगांटिज्म। ग्रोथ हार्मोन इज ए की हार्मोन प्रोड्यूस बाय द पिट्यूटरी ग्लैंड दैट रेगुलेट्स ग्रोथ ड्यूरिंग चाइल्डहुड बाय प्रमोटिंग बोन ग्रोथ डायरेक्टली एंड हेल्पिंग टू कंट्रोल द मेटाबॉलिज्म। देखो कौन कहला ना आम हाइपर फंक्शन जो पिट्यूटरी अधिक परिमाण में प्रोडक्शन करे तार हार्मोन देन आम से केस गिगांटिज्म देखा जाए। तो आपने जानते आम पिट्यूटरी कौन प्रोडक्शन करे दैट इज आम ग्रोथ हार्मोन गोटे आम जानते आपने ग्रोथ हार्मोन जोटा कि ग्रोथ रेगुलेशन करे तो सहीटा आम पिट्यूटरी रु सिक्रेशन होता है जिते बार आम हाइपर फंक्शन आम पिट्यूटरी अधिक परिमाण में ग्रोथ हार्मोन सिक्रेशन करुच्ची तो से केस हुए ना प्रमोटिंग बोन ग्रोथ डायरेक्टली। तो से केस कौन हुए ना आम बोन गुड़ाक बहुत मात्रा डेवलपमेंट होता है आम ग्रो होता है जो कि आम टल देखा जाए डेगा हो जाती तो से केस को आम कौन कहू दैट इज गिगांटिज्म ठीक अच्छे। भाजपा आप निश्चित बुझीपारे पिट्यूटरी जो हाइपर फंक्शन कला से आम ग्रोथ हार्मोन भी अधिक परिमाण में फंक्शन कला सिक्रेशन है देन जो ग्रोथ हार्मोन अधिक परिमाण में मैंने सिक्रेशन है से केस बोन ग्रोथ है देन जो बोन ग्रोथ एक्सेस परिमाण है आम हाइट बढ़ला तो से केस जो अधिक हाइट बढ़ुच्छे आम कौन कहू दैट इज गिगांटिज्म ठीक अच्छे। भाजपा आपने निश्चिंत कन्फर्म होगले तो आपको एक्सप्लेनेशन में देखी दूसरी आपने भावुवे नॉर्मल डेगा को कौन आम गिगांटिज्म कहवा कि जमा भी कहानी। तो देखी नि इमेज में देखी नि लेफ्ट पटे जो रहा है गिगांटिज्म जोटा कि बहुत मानते डेगा ही देन देखो ड्वार्फिज्म जोटा कि बहुत आम छोट हो तो ड्वार्फिज्म गोटे कज हूँ आम हाइपोपिट्यूटरीज्म जदि आम पिट्यूटरीज्म आम जो पिट्यूटरी हार्मोन रहा लेस प्रोडक्शन है देन आम ड्वार्फिज्म भी देखा जाए। तो ठीक अच्छे आपश्चिंत इमेज को मन रखिपारे देखी नि गिगांटिज्म आउ ड्वार्फिज्म आमर डिफरेन्स कौन ठीक अच्छे। तो आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जोटा कि आपको कहार अच्छी पांच नंबर क्वेश्चन कही इमेज बेस्ड क्वेश्चन जोटा कि आपको कहार अच्छी। तो देखी नि क्वेश्चन कौन देना आइडेंटिफाई द इंस्ट्रूमेंट शोन इन द फोटोग्राफ
तो यही जो इमेज टी देची जो फोटोग्राफ टी देची आपनको एटा कोन एटी कहिबार अछि ऑप्शन देखि निंतु इजी क्वेश्चन किंतु कंफ्यूजिंग निश्चिंत करबे आपनको कहि रखु छी एटा रिसक्सिटेटर ना हमरो नेबुलाइजर मशीन ना टा ऑक्सीजन मशीन ना टा सक्शन मशीन तो देखिबा केते पिला राइट आंसर दउचंदी आ केते पिला तांका पाठ पढा प्रति कंसर्न निजे अछंदी ठीक अछि जदी आपनको राइट आंसर जणा थाए भलो से इमेज टी देखंतु एई चारटी ऑप्शन भितरु राइट आंसर तळे कमेंट सेक्शन ने जल्दी जल्दी कमेंट कर दियंतु आमे आपनको कमेंट रो अपेक्षा रहिलु निश्चिंत कमेंट सेक्शन रे आपनको रिप्लाई निश्चिंत देबो एटा रहिला आपनो पई जदी आपनको राइट आंसर जणा थाए सांगे सांगे कमेंट सेक्शन कमेंट कर देबे ठीक अछि तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखंतु नेट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन कोन दैछि ना 6 नंबर सिम्पटम्स ऑफ डायबिटीज मेलिटस इंक्लूड तो आपन माने जानिथिबे डायबिटीज मेलिटस आजकल किए न जानि छि डायबिटीज मेलिटस कोन तो आपन गटी कहिबार अछि डायबिटीज मेलिटस रे कोन सिम्पटम इंक्लूड हुए एही चारटी ऑप्शन भितरु हमर वेट गेन हुए डायबिटीज मेलिटस रे ना इंक्रीज एपेटाइट हुए ना हाई एनर्जी लेवल हुए ना लिमिटेड यूरिन आउटपुट ठीक अछि तो हमर मेनली डायबिटीज मेलिटस रे को सिम्पटम देखा जाय आपन एटी कहबार अछि किबा आरो राइट आंसर केते पिला जतंदी मोर आशा कि सब पिला राइट आंसर देबे ठीक अछि तो देखिबा केते पिला को राइट आंसर जणा अछि आ जदि आपन को राइट आंसर जणा थे संगे संगे तळे कमेंट सेक्शन रे कमेंट कर दियंतु मु जानिबी हमर केते पिला को एई क्वेश्चन रो राइट आंसर जणा थला बोली इजी क्वेश्चन देखिबा केते पिला को राइट आंसर जणा अछि ठीक अछि तो देखंतु कोन कहला हमर डायबिटीज मेलिटस रे को सिम्पटम देखा जाय दैट इज देखंतु डायबिटीज मेलिटस रे हमर मु आपन को आगो एलिमिनेट करी देखो दुजु वेट गेन होबोनी हमर डायबिटीज मेलिटस रे वेट लॉस होबो देन देखंतु हाई एनर्जी लेवल जमा भी होबोनी लेस एनर्जी लेवल होबो जोटा के हमर काम करी को इच्छा होबोनी छेमती होबो देन देखंतु लिमिटेड यूरिन आउटपुट डायबिटीज मेलिटस रे आपन माने जानिथिबे जोटा के हमर पॉली यूरिया हुए हमर एक्सेस यूरिन प्रोडक्शन हुए ठीक अछि देन सेटा भी होबोनी ऑप्शन बी कोन देथला दैट इज इंक्रीज एपेटाइट इंक्रीज एपेटाइट कहले कोन दैट इज हमर भोको अधिक होबो जोटा कि राइट आंसर दैट इज इंक्रीज एपेटाइट जोटा कि हमर डायबिटीज मेलिटस रे मेन गोटे सिम्पटम जोटा कि हमर भोको अधिक परिमाण रे देखैबो ठीक अछि त म आपनको देखि दउ छी डायबिटीज मेलिटस रे मेनली हमर को सिम्पटम देखाए तो आपन मन निश्चिंत मन रखंतु नले स्क्रीनशॉट भी मध्ये मारिक रखि परिबे देखिनंतु फ्रीक्वेंट यूरिनेशन आपनको रहइबो डायबिटीज मेलिटस रे देन इंक्रीज थर्स्ट आपनको शोष करइबो देन हंगर भी मध्ये रहइबो जोटा कि हमर एपेटाइट इंक्रीज एपेटाइट भोको आपनको करइबो देन वीकनेस देखिबो बा हमर एनर्जी लॉस करइबो देन वेट लॉस जोटा कि आपनको मु कहली वेट लॉस होबो देन ब्लड विजन जोटा कि आपनको माने भलसे देखा जइबो नि बा जाल जाल देखा जइबो देन देखंतु हमर नजिया देखा जइबो देन हमर स्लोड हीलिंग ऑफ कॉर्ड्स जोटा कि आपन निश्चिंत जानिथिबे जोटा कि हमर गोटे जगह कॉर्ड जदि हे जाय हमर डायबिटीज केस रे माने टिके अधिका टाइम लागबो हील हेबा पई देन टिंगलिंग इन हैंड्स जोटा कि हमर हाथटा टिंगलिंग सेनसेशन हबो ठीक अछि तो भाव जे आपन निश्चिंत बुझि परले तो एही सब सिम्पटम्स हमर डायबिटीज मेलिटस रे देखा जइबो ठीक अछि तो हमें नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा नेक्स्ट इंटरेस्टिंग क्वेश्चन देखंतु 7 नंबर आपन पई कोन अछि द मोस्ट रैपिड अब्सॉर्प्शन ऑफ इंसुलिन अकर्स इन तो देखंतु एडा गोटे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन तो हमर इंसुलिन जो अब्सॉर्प्शन हमर कोठी बॉडी रो कोठी हमर एक्सेस हेतबे हमर रैपिडली हेतै ठीक अछि ऑप्शन देखंतु ऑप्शन ए एब्डोमेन ले हमर रैपिड अब्सॉर्प्शन हेतै इंसुलिन ना आर्म्स रे अब्सॉर्प्शन हेतै इंसुलिन रैपिडली ना थाई रे रैपिडली हमर अब्सॉर्प्शन हेतै इंसुलिन ना बटक रे हमर इंसुलिन हेतै अब्सॉर्प्शन रैपिडली ठीक अछि एटी आपनको राइट आंसर कहबर अछि कोठी हमर रैपिडली अब्सॉर्प्शन इंसुलिन हेतै ठीक अछि आपण माने एटी सब जगह रे इंसुलिन दे परिबे किंतु हमर कोठी रैपिडली अब्सॉर्प्शन होए एटी आपनको क्वेश्चन पजार छी देखंतु इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आर राइट आंसर कोन हबो राइट आंसर जणा जी तळे कमेंट सेक्शन कमेंट कर दियंतु तो देखंतु आर राइट आंसर कोन हबो दैट इज ऑप्शन ए इज द राइट आंसर दैट इज एब्डोमेन एब्डोमेन रे मन रखंतु रैपिड अब्सॉर्प्शन इंसुलिन हमर हेतै तो आपण माने आर्म्स रे भी दे परिबे थाई रे भी दे परिबे बटक्स रे भी दे परिबे हमर इंसुलिन किंतु मोस्ट अब्सॉर्प्शन कोन कोड हेते दैट इज एब्डोमेन ठीक अछि तो बाबूजी आपण माने निश्चिंत मन रखिबे तो देखंतु आपण को मु कहि रहु छी कोन कहिला ना एज इंसुलिन इज अब्सॉर्ब्ड फास्टेस्ट फ्रॉम द एब्डोमेन स्लोएड फ्रॉम द आर्म फॉलोड बाय थाई एंड बटक्स चॉइस ऑफ इंजेक्शन रीजन मे मेनी इंसुलिन प्रिपरेशन इन्फ्लुएंस द मेटाबॉलिक रिस्पोंस टू इंसुलिन कोन कहिला देखिनंतु हमर इंसुलिन कोटी फास्टेस्ट अब्सॉर्प्शन हबो दैट इज हमर एब्डोमेन रे फास्ट अब्सॉर्प्शन हबो देन हमर आर्म देन रहला थाई बटक ठीक अछि देखंतु आपनको मु इमेज टी देखै दउ छी हमर कोटी कोटी हमर इंसुलिन को हमें इंजेक्शन देइ थाउ तो कि देखंतु अपर आउटर आर्म से हमें इंसुलिन को प्रोवाइड करू देन रहला एब्डोमेन भी मध्ये प्रोवाइड करू देन देखंतु बटक रे हमें भी प्रोवाइड करू जोटा के हमर बैक के रहला देन अपर आउटर थाई रे हमें प्रोवाइड करू इंसुलिन ठीक अछि हमें एई जो साइड रहला हमें एई थिरे हमें इंसुलिन को प्रोवाइड करतौ आ मोस्ट अब्सॉर्प्शन साइड किए दैट इज जोटा रहला हमर एब्डोमेन होची मोस्ट अब्सॉर्प्शन बा हमर रैपिडली अब्सॉर्प्शन सेटी हेथै इंसुलिन
ठीक अच्छे तो भावी आपचिंत बुझीपारे तो आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो आठ नंबर क्वेश्चन आप कौन अच्छी कार्डियक स्पिंटर इज सिचुएटेड आट। तो आज आप सब क्वेश्चन आंसर आपको एंडोक्राइन सिस्टम रुला आपको भिडियोटी केमी लगी निश्चिंत आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करूँ आज जब भल लगी गोटे थैंक यू बोली गोटे मेसेज कर दिखाँ ठीक अच्छे। तो देखी नि कार्डियक स्पिंटर इज सिचुएटेड आट। तो आम जो कार्डियक स्पिंटर थाए पाइलोरिक स्पिंटर थाए सीटा आम कौटी लोकेटेड होता है आपको ये कहार अच्छे ठीक अच्छे। देखो ये कार्डियक स्पिंटर दे केवल आमर हार्ट रे लोकेटेड थाए कार्डियक स्पिंटर ना एंड ऑफ द स्टोमक रे ना एंड ऑफ द ओसोफागस रे ना पानक्रियाज रे देखिबा केते पिला राइट आंसर दउचोंदी। एटा बि गुट कन्फ्यूजिंग क्वेश्चन आपनको निश्चिंत कन्फ्यूजिंग करबो आउ हां आपनको मु थरे बुझै देबी जेमते आपन देखिला परे आउ जम्मा बि कन्फ्यूज हेबेनि लाइफ सारा ठीक अछि। तो कार्डियक स्पिंटर आम कोठी सिचुएटेड हेते आपनको एटी क्वेश्चन पचारछि तो राइट आंसर कोन हबो दैट इज आमर कार्डियक स्पिंटर कोठी आमर थाए दैट इज एंड ऑफ द ओसोफागस मन रखु एंड ऑफ द ओसोफागस रे कौन थाए दैट इज कार्डियक स्पिंटर। देन एंड ऑफ द स्टोमक रे कौन थाए आपन मन रे क्वेश्चन आसतिबो देन एठी थाए कौन दैट इज पाइलोरिक स्पिंटर ठीक अछि मन रखु। देखु आपको एक्सप्लेनेशन भी देखेदेवी आउ इमेज भी देखेदेवी देखा ना द कार्डियक स्पिंटर दैट लाइज आट द लोअर एंड ऑफ द ओसोफागस acts like a valve that ensures unidirectional flow of ingested food to be more precise it is located between the distal end of the esophagus and the stomach। तो कौन कहला देखु भले से मन रखु ना तो कार्डियक स्पिंटर यहाँ आम कौटी अच्छी दैट इज लोअर एंड ऑफ द ओसोफागस यहाँ अच्छी सीटा कौन कै दैट आक्स लाइक ए भाल्व दैट एनश्योर यूनिडायरेक्शनल फ्लो। यूनिडायरेक्शनल फ्लो कहे कौन ना आम जो फूड पार्टिकल गुरा गला आम ओसोफागस स्टोमाक को सी आउ मानने पुनर्बार आम रिटर्न आसबन यूनिडायरेक्शनल मैं कहे गोटे दिगक गला आउ पुणी रिटर्न करना तो यहीटा आम कौन कै ये जो कार्डियक स्पिंटर रहा गोटे भाल्व हिसाब से कम कै यूनिडायरेक्शनल फ्लो कै इंजेक्शन फूड को जोटा कि आम फूड पार्टिकल आउ बाहर को आसे नहीं ओसोफागस को आसी पारे ना। तो ठीक अच्छे तो भाव आप निश्चित बुझीपारे कार्डियक स्पिंटर टी आम कौटी अवस्थित दैट इज एंड ऑफ द ओसोफागस ठीक अच्छे। तो आम जा इमेज को जीवा तो इमेज टी देखी निमर कौटी कार्डियक स्पिंटर अवस्थित आउ पाइलोरिक स्पिंटर कौट अवस्थित देखो कार्डियक स्पिंटर एटी देखो जोटी आम ओसोफागस एंड होमर जो रहा स्टोमाक टी स्टार्ट तो आम कौन बोली कहू दैट इज कार्डियक स्पिंटर ठीक अच्छे। तो आपको तो एक्सप्लेनेशन करदेली देन आप देखी निम पाइलोरिक स्पिंटर कौटी थाए दैट इज आम स्टोमाक एंड अफ्रे थाए आम डिओडेनम डिओडेनम आउ स्टोमाक जो रहा मझीरे मिडिल पार्टी से कौन थाए दैट इज पाइलोरिक स्पिंटर से ठीक अच्छे। तो जमा भी कन्फ्यूज होगा पाइलोरिक स्पिंटर आउ कार्डियक स्पिंटर निश्चित मन रखु आदि मन रोनी एवं सांगे सांगे लेखिक रखुद ठीक अच्छे। नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा जोटा कि नौ नंबर आपको राइट आंसर कहार अच्छी आप क्वेश्चन टी तो देखो कौन कहला क्वेश्चन ना द पार्ट ऑफ द लार्ज इंटेस्टाइन दैट इज जॉइंट टू द रेक्टम इज कॉल्ड कौन कहला ना लार्ज इंटेस्टाइन जो पार्ट टी आम रेक्टम सांगे कनेक्टेड हो तो आम कौन बोली आपको ये राइट आंसर कहार अच्छी देखी नि आम आसेंडिंग कोलन कहू ना डिसेंडिंग कोलन कहू ना ट्रांसवर्स कोलन कहू ना सिग्मॉइड कोलन बोली कही था ठीक अच्छे। जदि आपंकर लार्ज इंटेस्टाइन रु पार्ट मन थी आमर कौ कोलन आम रेक्टम सहित कनेक्टेड मन थी ये आपश्चिंत रईट आनसर करेंगे आदि आपको रईट आनसर जना अच्छी सांगे सांगे तले कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिखाँ आम आपको निश्चिंत कमेंटर रिप्लाय देवु आउ हाँ जब आपको रईट आनसर जना ना नेक्स्ट भिडियो को वेट करूँ आम यार रईट आनसर सहित आपको फुल्ली एक्सप्लेनेसन आंसर आपको जनईदेव ठीक अच्छे। तो आपको रईट आनसर कहार अच्छे जदि आपको जना था सांगे सांगे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिखाँ। तो ठीक अच्छे आम नेक्स्ट क्वेश्चन को जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन देखो दस नंबर द नॉर्मल रैंडम ब्लड सुगर लेवल इज तो आपको पचार नॉर्मल रैंडम ब्लड सुगर लेवल आम के ठीक अच्छे। तो देखो तीस रु षाठी ऑप्शन ए ना ऑप्शन बी चालीस रु नब्बे ना ऑप्शन सी अशी रु शहे दस ना ऑप्शन डी दैट इज शहे कोड़े रु शहे अशी। तो नॉर्मल रैंडम ब्लड सुगर लेवल आम के क्वेश्चन पचारे तो जदि आपको राइट आंसर जना चाहिए सांगे सांगे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिखाँ आउ हाँ यहाँ हूँ गोटे कन्फ्यूजिंग क्वेश्चन देखो आपको ये निश्चिंत कन्फ्यूजिंग करो जमा भी कन्फ्यूज हूँ ना राइट आंसर जना अच्छी भलसे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिखाँ। तो राइट आंसर कौन हम दैट इज आम नॉर्मल रैंडम ब्लड सुगर केते दैट इज अशी रु शहे दस एम जी पर डीएल तो अशी रु शहे दस हूँ आमर नॉर्मल रैंडम ब्लड सुगर ये सी पचारे एपीबीएस पचारे कि पीबीबीएस पचारे जोटा कि आम पोस्ट प्लांडियल कि आम फास्टिंग ब्लड सुगर ये पचारे ये पचार नॉर्मल आम रैंडम ब्लड सुगर
ठीक अच्छे तो आमर के दैट इज 80-110 गोटे गोटे बही में 5-10 डिफरेंट करे तो सेटा आपंकर एते भी कन्फ्यूज हूँ ना आमर ये राइट आंसर कौन हाँ दैट इज 80-110 एक्सप्लेनेशन कौन देला ना आम रैंडम ब्लड सुगार से पचारे एफिबीएस कि पीपीबीएस सी आम पचार रैंडम ब्लड सुगार तो रैंडम ब्लड सुगार नॉर्मल के दैट इज 140 mg/dL तो 140 mg/dL हूँ आम नॉर्मल देन जदि आम जदि ताऊपर हूँ देन आम प्री डायबिटिक डायबिटिक कही था आपको इमेज देखेदेवी तो देखी नि 140 जदि आम रैंडम ब्लड सुगार 140 तले रोचे देन ताको आम कह नॉर्मल तो देखो ये राइट आंसर कौन है दैट इज 80-110 ये तो आम 140 देनी आ 140 तौक भी देनी देखो ये 30-60 एटा जमा हेनी एटा हाइपोग्लिसीमिया हम देखो देखो ये 40 रु लबे 40 टा हो हाइपोग्लिसीमिया देन देखो ये 120 रु 180 देन एटा हो हाइपरग्लिसीमिया तो आम राइट आंसर कौन हम दैट इज 80-110 हूँ आम नॉर्मल आरबीएस रैंडम ब्लड सुगार ठीक अच्छे तो आपको मुझे देखेदेवी एफिबीएस के नॉर्मल पीबीबीएस नॉर्मल के तो आपको देखो गोटे इमेज टी देखे आपको तो देखो आम जो रहा नॉर्मल ये देखो फास्टिंग जस्ट 8 देन 3 आवर्स आफ्टर ईटिंग देखो नॉर्मल आम फास्टिंग के दैट इज 80-110 देन खाइबा पर जस्ट खाया पर 170-200 देन आम 2 आवर बा 3 आवर्स खाया पर 120-140 आपण मैंने एमती देखिपारे जोटा कि रहा प्री डायबेटिक आउ डायबेटिक जोटा कि नॉर्मल आउ डायबेटिक जो मझे रोचे आम प्री डायबेटिक कही था ठीक अच्छे आपण मैंने ब्लड सुगार चार्टा निश्चित लिखिक रखिपारे ना आप स्क्रीनशॉट कर रखिपारे तो भाई आप क्वेश्चन को बुझीपारे देन देखो ये आम फोनपे और पेटीएम नंबर जब आपको भिडियो टी भल लगी टी इंटरेस्टिंग लगी देन आपर किसी भी अमाउंट पे करेंगे 100 हो 200 हो 300 हो जहाँ भी अमाउंट आप पे करेंगे आ हाँ जो मैंने भी पेमेंट कर तार स्क्रीनशॉट आमको सांगे सांगे आम ये नंबर में व्हाट्सअप अच्छे आमको पठात आम आपको गोटे इंटरेस्टिंग ग्रुप रे ऐड करूँ जो थे कि आम किसी OTPLC रिगार्डिंग किसी टिप्स रोपर किसी क्वेश्चन आंसर PDF आम आपको प्रोवाइड करूँ तो ठीक है यदि आप ग्रुप में जॉइन होगा चाहते देन आपने किसी भी अमाउंट आप पेमेंट करूँ देन तार स्क्रीनशॉट आमको सेंड कले आम आपको से इंटरेस्टिंग ग्रुप में आपको ऐड करदेव ठीक अच्छे आज भिडियोटी ये जब आपको भिडियो भल लगे निश्चित भिडियो को लाइक करूँ कमेंट करूँ आपको सांग सहित आप सब ग्रुप में भिडियो को शेयर करूँ जमीक सब पिला आर लाभ पारे आदि सब्सक्राइब करना जल्दी जल्दी सब्सक्राइब करूँ और बेल आइकन को ऑल रखु एमती इंटरेस्टिंग भिडियो OTPLC रिलेटेड नर्सिंग रिलेटेड भिडियो आग सर्वप्रथम पाइबापी आउ गोटे कथ जदि आपने पूर्व भिडियो सब देखी ना तले डिस्क्रिप्शन में सब भिडियो लिंक अच्छे जाकर भिजिट करेंगे ना आप चैनल को बहुत गुड़े क्लास को देखिपारे आदि आप व्हाट्सअप आ टेलीग्राम ग्रुप में जॉइन होना तले डिस्क्रिप्शन में लिंक अच्छे जाकर जॉइन हो जातु से आम किसी भी अपडेट किसी भी नोटिफिकेशन आसूसी आम सांगे सांगे आम आपको अपडेट दे पार्जु तो ठीक अच्छे आज भिडियो ये रखा नेक्स्ट देखा आगामी एमती गोटे इंटरेस्टिंग भिडियो सहित एमती आमको सपोर्ट करता एमती आम आपको इंटरेस्टिंग भिडियो प्रोवाइड करूँ तो आज रही जय जगन्नाथ।